ये पिद्दी सा डॉगी किताब पढ़ रहा है। इतने में मालकिन आके कहती है, तुम अपनी गाड़ी की सफाई नहीं करोगे। इतने में कुत्ता चल देता है। सबसे पहले एक पोछा निकालता है, अपनी गाड़ी की सफाई करता है, और कभी टायर की कभी ट्रैक्टर की। इतने में डॉग अपनी ट्रैक्टर और ट्रॉली लेके चल देता है बाजार को, और सिक्योरिटी गार्ड से कहता है, मेरे लिए रास्ता खोलो। सिक्योरिटी गार्ड, ठीक है सर, अभी खोलता हूँ। अपनी गाड़ी लेके बाजार चल देता है और हॉर्न बजाता है। ये बच्चा कहता है, मुझे इस गाड़ी में बैठना है माँ। इसकी माँ मान जाती है। ये छोटा सा लड़का अपनी माँ को टाटा करता है। ट्रैक्टर ट्रॉली में बैठ के तुरंत कुत्ता ट्रैक्टर को भगा के घर चल देता है। ये दोनों घर में बैठ के टीवी देखते हैं एक साथ।